10 questions and 10 answers. That's what we are addressing in the test sessions on Vani Academy. Hello, everybody. A very warm welcome to all of you. This is me, Vani Mehra, presenting you all the test sessions that we've started as a new initiative on the platform. So basically, हमने कल 10 questions दिए थे और आज मैं लेकर आई हूँ the video of 10 answers. आप लोग पिछली video check out कर सकते हैं. I'll just pin the video, you know, up over here. So let's start with the question. Please understand, आप इसके notes भी बना सकते हैं. I'll tell you कि ये कौन सा topic है और कहाँ आएगा. तो पहला question था, with reference to the green verdicts, consider the following statements. नीति आयोग has recently commissioned a study that seeks to examine the unintended economic consequences of judicial decisions which have hindered and stalled big ticket projects on environmental grounds. The study is to be undertaken by Jaipur headquarters, CUTS, Consumer Unity and Trust Society, Center for Competition, Investment and Economic Regulation. इसमें से आपको सही स्टेटमेंट बतानी है, ओनली वन, ओनली टू, बोथ वन एंड टू एंड नाइदर वन एंड टू. द करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन इज बोथ द स्टेटमेंट्स एब्सोल्युटली करेक्ट, दैट इज सी. नीति आयोग ने रिसेंटली कमीशन किया है एक स्टडी जो क्या एग्जामिन करना चाहता है, अनइंटेंडेड इकोनॉमिक कॉन्सिक्वेंसेज ऑफ जुडिशियल डिसीजंस. जो भी जुडिशियल डिसीजन दिए जाते हैं तो अनइंटेंडेड उनके इकोनॉमिक कॉन्सिक्वेंसेज कैसे होते हैं, जिससे क्या हुआ है, देयर हैज बीन अ हिंड्रेंस एंड इट इज स्टॉल्ड बिग टिकेट प्रोजेक्ट्स, जैसे एनवायरमेंटल ग्राउंड्स के पर्पज से. तो डॉक्यूमेंट अपेयर किया जो सजेस्ट करता है कि जजमेंट्स जिन्होंने नेगेटिवली इम्पैक्ट किया है बहुत सारे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स को, दे डोंट एडिक्वेटली कंसिडर इकोनॉमिक फॉलआउट लाइक इन टर्म्स ऑफ लॉस ऑफ जॉब्स एंड रेवेन्यू. बहुत सारे लोगों को जॉब लॉस, रेवेन्यू लॉस भी होता है. डूइंग सो वुड कॉन्ट्रीब्यूट टू पब्लिक डिस्कोर्स अमंग पॉलिसी मेकर्स फॉर प्रोमोटिंग एन इकोनॉमिकली रिस्पॉन्सिबल अप्रोच बाई जुडिशरी इन इट्स डिसीजन्स. प्रोजेक्ट ब्रीफ करता है दैट इट इंटेंड्स टू एग्जामिन 5 मेजर प्रोजेक्ट्स दैट हैव बीन इम्पैक्टेड, 5 मेजर प्रोजेक्ट्स जुडिशियल डिसीजन से ऑफ द सुप्रीम कोर्ट और द नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल. What it plans to do, this is by interviewing people who have been affected by closure of projects. जैसे कोई भी project हुआ तो उसका जो closure है उसके कारण जो लोगों को इफेक्ट हुआ है वो लोगों को इंटरव्यू करके, उनसे बातचीत करके ही पता लग सकता है. Environmental campaigners, experts, accessing the business impact of closure. जो projects analyze किए जाएंगे they will include construction of airport, of an airport in Mopa, Goa. Cessation of iron ore mining in Goa and shutting down of the Sterlite copper plant in Thoothukudi, Tamil Nadu. The others are decision by the entity involving sand mining construction activities in National Capital Region. Study jo undertaken ki jayegi, it will be by the Jaipur headquarters CUTS, Consumer Unity and Trust Society Center for Competition, Investment and Economic Regulation, which will also has an international presence. This means simply economically responsible approach by judiciary has to take place. That means we are also talking about ki agar koi bhi judicial decision liya jata hai, so it doesn't have to be in haste. It should not compromise with other aspects of economy or environment. Next question was with reference to the trans fact, consider the following statement. Food Safety and Standard Authority of India has amended its rule to cap trans fatty acid in food products. आपने देखा होगा जब भी आप कोई चीज़ खरीदते हैं खाने की, उसके पीछे लिखा होता है ट्रांस फैट कितना है परसेंटेज, अगर नहीं होगा तो 0% होगा, अगर होगा तो वो क्वांटिफाई किया गया होगा. द 2% कैप इज कंसिडर्ड टू बी द एलिमिनेशन ऑफ ट्रांस फैटी एसिड विच इंडिया विल अचीव बाय 2022. ओनली वन, ओनली टू, बोथ वन एंड टू, नाइदर वन नॉट टू. करेक्ट आंसर इसका है बोथ द स्टेटमेंट्स आर करेक्ट. देखिए, जो फूड सेफ्टी एंड स्टैंडर्ड अथॉरिटी ऑफ इंडिया FSSAI, इट हैज amended its rule to cap the trans fatty acids in food products just weeks after it tightened the norms for oils and fats. Food products jinke andar edible oil fat ingredient ke taur pe use kiya jata hai, they shall not contain industrial trans fatty acid more than 2% by mass of the total oil or fats present in the product on and from 1st Jan 2022. This is something which is very good because trans fat is not good for health. 2% कैप से ये होगा, इट विल बी कंसिडर टू बी एलिमिनेशन ऑफ ट्रांस फैटी एसिड विच इंडिया विल अचीव बाय 2022. बेसिकली वी आर ट्राइंग टू डू दिस सो दैट वी कैन अवॉइड दीज एक्स्ट्रा यू कैन से इशूज दैट वी आर हैविंग विद रिस्पेक्ट टू फूड. एक तरफ हम पोषण अभियान की बात कर रहे हैं जहाँ हम न्यूट्रिशन नीड पूरी करने की कोशिश कर रहे हैं, और एक तरफ हम इसकी बात कर रहे हैं. December 2020 में FSSAI had capped the TFAs in oils and fats to 3% by 2021.
and 2% by 2022 from the current level of 5%. So trans fatty acids are created in an industrial process that adds hydrogen to liquid vegetable oil to make them more solid, increase the shelf life of food items and for use as an adulterant as they are cheap. Kyunki ye kafi cheap hote hain. Now they are present in baked, jaise aap bahut sari baked cheeze khate ho, fried, processed food as well as adulterated ghee which becomes solid at room temperature. In sab mein trans fatty acid hota hai. They are the most harmful form of fat as they clog arteries and cause hypertension, heart attack and other cardiovascular disease. Ye hai inke health consequences. आप लोग अपने आसपास कोई भी चीज़ लाइक मैगी का पैकेट या कोई भी चीज़ उठा के देख सकते हैं. यू विल अंडरस्टैंड व्हाट डू आई मीन बाय द ट्रांस फैट. WHO has called for elimination of industrially produced trans fatty acid from global food supply by 2023. So this is the international target somewhat. With reference to Information Technology Act, consider the following statement. It covers all intermediaries who play a role in the use of computer resource and electronic records. Social media platform do not come under this. So what is, which of the statements are correct? Only one, only two, both one and two, neither one nor two. देखिए इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ए, दैट इज इट कवर्स इंटरमीडिएटरीज हु प्ले अ रोल इन यूज ऑफ कंप्यूटर रिसोर्स एंड इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड. सेंटर ने इशू किया नोटिस टू ट्विटर आफ्टर द माइक्रो ब्लॉगिंग साइट रीस्टोर मोर देन 250 अकाउंट्स दैट हैड बीन सस्पेंडेड अर्लियर ऑन द गवर्नमेंट लीगल डिमांड. In India, Information Technology Act, as amended from time to time, governs all the activities related to use of computer resources. Sub intermediaries ko include karte hai, like computer resources, electronic records, un sab cheezon ko. Ab aap sochoge ye intermediary word ka matlab kya hai? Intermediary ka matlab hua jo telecom service providers hai. या आप कह सकते हो नेटवर्क सर्विस प्रोवाइडर्स, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर्स, वेब होस्टिंग जो प्रोवाइड करते हैं, जैसे कि आपने सुना होगा वर्डप्रेस के बारे में, आपने सुना होगा थिंकिफिक के बारे में, ये वेब होस्टिंग साइट्स है. आपने गोडैडी के बारे में सुना होगा, ये आपकी वेब होस्टिंग साइट्स है. होस्टिंगर के बारे में सुना होगा. बिसाइड सर्च इंजन, सर्च इंजन जैसे हम गूगल की बात करते हैं, ऑनलाइन पेमेंट जैसे हम गूगल पे की बात करते हैं, गूगल पे ऑनलाइन पेमेंट में आप यूज़ करते हो, आप यूज़ करते हो फ़ोन पे, we also use Bheem, UPI, Paytm, ये सारे हो गए हमारे online payment and auction sites, online marketplaces and cyber cafes. It includes any person who on behalf of another receives, stores or transmits any electronic record. Social media platform would fall under this definition. क्योंकि social media पर सबसे ज़्यादा information share की जाती है आज के time पर. तो center's power vis-a-vis intermediaries क्या है? देखिए ये बहुत important है कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट का सेक्शन 69 ऑफ द एक्ट कॉन्फर्स ऑन सेंट्रल एंड स्टेट गवर्नमेंट द पावर टू इशू डायरेक्शन. सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट डायरेक्शंस प्रोवाइड कर सकती है टू इंटरसेप्ट, मॉनिटर और डिक्रिप्ट. या तो वो इंटरसेप्ट कर सकती है, या वो चेक कर सकती है, या वो डिक्रिप्शन कर सकती है किसी भी इंफॉर्मेशन का जो जनरेट की गई है, ट्रांसमिट की गई है, रिसीव की गई है या स्टोर की गई है इन एनी कंप्यूटर रिसोर्स. Grounds on which these power may be exercised, ऐसा तो नहीं है कि ये कभी भी utilize की जा सकती है power. Obviously there has to be certain grounds for it. So the grounds on which these powers may be exercised are in the interest of sovereignty or integrity of India. अगर India की sovereignty or integrity कहीं से harm हो रही है तब central और state government इस power को use करेंगे. Defense of India हो गया, security purposes के लिए, friendly relation with foreign state या public order, or for preventing incitement to commission of any cognizable offence relating to these or investigating an offence. जब भी कोई offence को investigate करना है तब भी section 69A enable करता है center को to ask any agency of government or any intermediary to block access to the public of any information generated, transmitted, received or stored or hosted on any computer resource. जो procedures है और safeguards है they have been incorporated in the rules frame for the purpose. Hence option A is the correct answer. With reference to the one person companies, consider the following statement. ये काफ़ी business oriented question है, but yes, it's important. ये आपके newspaper में भी आता है बार बार. Please check out your news, you will understand. जो हमारा DNA analysis है channel पे, आप वो देखिए, उसमें आपको समझ आएगा ये topics. It can be formed by just one person as a shareholder. In India, the concept was introduced in the Companies Act of 1956. तो कौन सी statement सही है? देखिए स्टेटमेंट वन इज एब्सोल्यूटली करेक्ट, ओनली वन. इन द बजट स्पीच यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन अनाउंस मेजर्स टू ईज नॉर्म्स ऑन सेटिंग अप वन पर्सन कंपनीज.
जैसे नेम सजेस्ट करता है, वन पर्सन कंपनी का मतलब हुआ एक ऐसी कंपनी विच कैन बी फॉर्म बाई जस्ट वन पर्सन एज अ शेयर होल्डर. और इंडिया में जो कॉन्सेप्ट है ये इंट्रोड्यूस किया गया था कंपनीज एक्ट ऑफ 2013 के अंदर. बेसिकली इसके सजेशन दिए गए थे जे ईरानी कमेटी के द्वारा कंपनी लॉ के टाइप पे विच सबमिटेड द रिकमेंडेशन. 2021 के प्रपोजल बजट के अंदर 2014 का जो रूल है विच स्टेटेड दैट वन पर्सन कंपनी वुड सीज टू हैव दैट स्टेटस वंस इट्स पेड अप शेयर कैपिटल एक्सीज ₹50 लाख. अगर पेड अप कैपिटल 50 लाख से ऊपर हो गया और एवरेज टर्नओवर जो है प्रोसीडिंग 3 ईयर्स एक्सीड 2 करोड़ हैज़ बीन लिफ्टेड. प्रपोजल में ये भी कहा गया कि रिड्यूसिंग द रेजिडेंसी लिमिट फॉर इंडियन सिटीजन टू सेटअप एन OPC फ्रॉम 182 डेज टू 120 डेज एंड ऑल्सो अलाउ नॉन रेजिडेंट इंडियन, जैसे बहुत सारे लोग इंडिया से बाहर जाते हैं NRIs, उन लोगों के लिए इनकॉर्पोरेट किया जाए OPC इन इंडिया. अर्लियर सिर्फ एक इंडियन सिटीजन ही है जो OPC कर सकता था, अपनी कंपनी यहाँ खोल सकता था, बट अब फॉरनर्स या NRIs के लिए भी ये अपॉर्चुनिटी है. एंड इंडियन रेजिडेंट कुछ स्टार्ट अ सिंगल पर्सन कंपनी हियर एज वेल. द स्टेप वुड डायरेक्टली बेनिफिट स्टार्टअप्स एंड इनोवेटर्स. इट्स वेरी सिंपल. लेट्स से देयर इज एन ए पर्सन एंड ही इज मूव टू कैनेडा एंड ही इज एन NRI नाउ, बट ही वॉन्ट्स टू ओपन अ कंपनी इन हिज कंट्री, बट ही कांट डू दैट. द रीजन इज बिकॉज टू ओपन दिस कंपनी इन हिज कंट्री ही विल हैव टू फॉलो द प्रोसीजर्स ऑफ इंडिया. नाउ इंडिया डज नॉट अलाउ दिस, सो दैट इज वाई ही नीड्स टू डू वन थिंग. अगर उसको इंडिया में अपनी कंपनी खोलनी है, अपना स्टार्टअप खोलना है, इनोवेशन करना है, तो वो उसको क्राइटेरिया फुलफिल करना जरूरी है. सो कंपैरिजन अगर हम करें बाकी कॉन्सेप्ट्स के साथ, ये जो कंपनीज है दे कैन बी कॉन्ट्रास्टेड विद प्राइवेट कंपनीज विच रिक्वायर अ मिनिमम ऑफ 2 मेंबर्स टू गेट गोइंग. हाउएवर ये सारा प्रैक्टिकल पर्पसेस के लिए है. दे आर लाइक प्राइवेट कंपनीज. अ सिंगल पर्सन कंपनी एंड सोल प्रोप्राइटरशिप डिफर सिग्निफिकेंटली, यू नो हाउ दे आर परसीव्ड इन द आईज ऑफ लॉ. फॉर द फॉर्मर अगर हम बात करें सिंगल पर्सन कंपनी में, द कंपनी आर कंसिडर्ड सेपरेट लीगल आइडेंटिटी. सोल प्रोप्राइटरशिप द ओनर इन द बिजनेस आर कंसिडर द सेम. अगर आपकी मेरी कंपनी आज कोई लाइक आई हैव अ कंपनी, तो मैं एज अ ओनर और मेरी जो कंपनी है दिस इज कंसिडर टू बी वन. इन अ वन पर्सन कंपनी सोल ओनर लाइबिलिटी इज लिमिटेड टू दैट पर्सन इन्वेस्टमेंट. अगर मैंने आज 1 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया तो इस 1 करोड़ की लाइबिलिटी मुझे सिंगुलरली बेयर करनी पड़ेगी. सो सोल प्रोप्राइटरशिप सेटअप हाउएवर द ओनर हैज़ अनलिमिटेड लाइबिलिटी as they are not considered different legal entities. So statement 1 is correct. Statement 2 है इंडिया में ये कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस किया था कंपनी एक्ट में, या 1956 गलत है, इट्स 2013. एम आई क्लियर? नेक्स्ट, विद रेफरेंस टू करेंसी स्वैप कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट. करेंसी स्वैप एग्रीमेंट इन्वॉल्व ट्रेड इन लोकल करेंसी. इट रिड्यूसेज द रिस्क ऑफ वॉलेटिलिटी अगेंस्ट द थर्ड करेंसी एंड डज अवे विद द चार्जेस इन्वॉल्व इन मल्टीपल करेंसी एक्सचेंजेस. विच ऑफ द स्टेटमेंट्स आर करेक्ट? ओनली वन. Only two, both one and two, neither one nor two. तो पहली बात तो हम जान लेते हैं, इसका करेक्ट आंसर है दोनों स्टेटमेंट्स आर राइट. ठीक है, करेंसी स्वैप एग्रीमेंट इन्वॉल्व ट्रेड इन लोकल करेंसी और रिड्यूस करता है रिस्क ऑफ वॉलेटिलिटी अगेंस्ट द थर्ड करेंसी. सेंट्रल बैंक ऑफ श्रीलंका ने सेटल किया $400 मिलियन करेंसी स्वैप फैसिलिटी फ्रॉम द RBI, जो हमारा सेंट्रल बैंक है, मीटिंग द टर्म दैट टू कंट्रीज हैड एग्रीड अपॉन. जो अपडेट है इट स्पार्क स्पेकुलेशन इन लोकल मीडिया दैट इंडिया मे हैव एब्रप्टली टर्मिनेटेड द एग्रीमेंट फॉलोइंग कोलंबो डिसीजन टू पुल आउट ऑफ अ 2019 एग्रीमेंट टू डेवलप अ कोलंबो पोर्ट टर्मिनल जॉइंटली विद इंडिया एंड जापान. हाउएवर दोनों जो कंट्रीज है दे क्लैरिफाइड दैट द डेवलपमेंट्स वर नॉट लिंक्ड. तो CBSL ने ऑप्टेन किया, CBSL मतलब सेंट्रल बैंक ऑफ श्रीलंका ने ऑप्टेन किया स्वैप फैसिलिटी 31 जुलाई 2020 में for an initial period of 3 months to cope with the severe economic impact of pandemic. Subsequently kya hua, RBI ne provide kiya 3 mahine ka roll over at the CBSL's request until 1st February 2021. Or further extension would require Sri Lanka having a successfully negotiated staff level agreement for an IMF program which Sri Lanka does not have at present. To currency swap agreement involve karega trade in local currencies jahan countries pay karegi अपने इम्पोर्ट और एक्सपोर्ट के लिए एट प्री डिटर्मिन रेट ऑफ एक्सचेंज. जैसे पहले से रेट ऑफ एक्सचेंज डिटर्मिन हो गया तो उस पर ही वो ट्रेड करेंगे विदाउट द इन्वॉल्वमेंट ऑफ अ थर्ड कंट्री करेंसी लाइक द US डॉलर. इट रिड्यूसेस द रिस्क ऑफ वॉलेटिलिटी अगेंस्ट द थर्ड करेंसी एंड इट डज अवे विद द चार्जेस इन्वॉल्व इन मल्टीपल करेंसी एक्सचेंजेस. इसीलिए यहाँ पे बोथ द स्टेटमेंट्स एब्सोल्युटली करेक्ट. नेक्स्ट क्वेश्चन गाइज, KA-226T यूटिलिटी हेलीकॉप्टर्स टू बी जॉइंटली मैन्युफैक्चर्ड लोकली बाई इंडिया
एंड विच आर द फॉलोइंग कंट्री? USA, इज़राइल, जापान एंड रशिया. लेट मी टेल यू द करेक्ट आंसर इज डी, रशिया ओवर हियर. टोटल जो इंडाइजीनियस कॉन्टेंट है ऑफ KA-226T यूटिलिटी हेलीकॉप्टर, इट्स गोइंग टू बी जॉइंटली मैनुफैक्चर्ड लोकली बाई इंडिया एंड रशिया विद ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी TOT. ये होगा 27-33%, सेट द चेयरमैन एंड MD ऑफ हिंदुस्तान एरोनॉटिक लिमिटेड आर माधवन. फाइनल डील जो होगी वो रशियन प्रपोजल, जो उनका प्रपोजल है वो है 62% इंडाइजीनियस कॉन्टेंट इन असेंबल्ड हेलीकॉप्टर्स, फॉल शॉर्ट ऑफ द टेंडर रिक्वायरमेंट ऑफ 70%. तो KA-226T इज मेंट टू रिप्लेस द एजिंग एंड ऑब्सोलीट चीता एंड चेतक फ्लीट ऑफ द आर्मी एंड एयरफोर्स, एंड टोटल टेक्निकल लाइफ ऑफ दीज विल स्टार्ट फिनिशिंग फ्रॉम 2023 ऑनवर्ड्स. अब ये हेलीकॉप्टर क्या करेंगे, ये इंडिया में मैन्युफैक्चर किए जाएंगे बाय इंडिया रशिया हेलीकॉप्टर लिमिटेड. एक जॉइंट वेंचर है HAL का और रशियन हेलीकॉप्टर्स का. 2015 में इंडिया और रशिया ने कंक्लूड किया था एक इंटर गवर्नमेंटल एग्रीमेंट फॉर एटलीस्ट 200 KA-226T ट्विन इंजन यूटिलिटी हेलीकॉप्टर्स, जिसकी कॉस्ट थी अप्रॉक्सीमेटली $1 बिलियन. और यहाँ 60 हेलीकॉप्टर्स को डायरेक्टली इम्पोर्ट किया जाना था एंड रिमेनिंग 140 मैन्युफैक्चर लोकली. सो फर्स्ट हेलीकॉप्टर वुड बी डिलीवर्ड विद इन 36 मंथ्स फ्रॉम द साइनिंग ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट. अगर मैं रशियन प्रपोजल की बात करूँ तो जो लोकलाइजेशन प्लान है इट वुड बी स्प्रेड ओवर 4 फेजेस, बिगिनिंग विद 3.3% इंडिजिनाइजेशन फॉर 35 हेलीकॉप्टर्स, देन 15% फॉर नेक्स्ट 25 हेलीकॉप्टर्स, देन 35% फॉर 30 हेलीकॉप्टर्स, और फेज 3 एंड इवेंचुअली विल बी 62.4% इंडिजिनियस इन फेज 4 फॉर द लास्ट 50 हेलीकॉप्टर्स. दिस इज द ब्रेकअप दैट्स गोइंग टू बी देयर. प्रिलिम्स ओरिएंटेड क्या आ सकता है, पूछा जा सकता है कि ये कौन कट्ठे एस्टैब्लिश कर रहे हैं. इट्स गोइंग टू बी जॉइंटली डन बाय इंडियन रशियन हेलीकॉप्टर लिमिटेड. दूसरी चीज पूछा जा सकता है कि ये किसको रिप्लेस करने की बात चल रही है. सो दिस इज द आंसर, ठीक है. एंड देन द नेक्स्ट क्वेश्चन दैट कैन बी आस्क्ड इज अबाउट द इंटर गवर्नमेंटल एग्रीमेंट ऑफ व्हाट हैपेंड, कि क्या इन दोनों के बीच में एग्रीमेंट हुआ है. दिस इज अ प्री ओरिएंटेड क्वेश्चन. हु अमंग द फॉलोइंग वाज द ओनली इंडियन टू कमांड एन इन्फेंट्री ब्रिगेड इन बैटल ड्यूरिंग द सेकेंड वर्ल्ड वॉर? जनरल जे एन चौधरी, जनरल के एस थिमया, जनरल पी पी कुमार मंगलम, जनरल SHFJ मानिकशॉ. इसका करेक्ट आंसर है बी, ठीक है, जनरल के एस थिमया. ये मैं बता देती हूँ कि प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद ने इनॉग्रेट किया जनरल थिमया म्यूजियम एट मादिकेरी इन कर्नाटका कोदागु डिस्ट्रिक्ट. तो जनरल कोदेंद्र सुबैया थिमया 1906-1965 वॉज अ डिस्टिंग्विश्ड सोल्जर इंडियन आर्मी के, जिन्होंने सर्व किया था एज चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फ्रॉम 1957-61 इन द क्रूशियल ईयर्स लीडिंग अप टू द कॉन्फ्लिक्ट विद चाइना इन 1962. और ये सिर्फ अकेले इंडियन थे जिन्होंने कमांड किया था इन्फेंट्री ब्रिगेड को इन बैटल ड्यूरिंग द सेकेंड वर्ल्ड वॉर. जैसे कोरियन वॉर हुई, थिमैया हेडेड अ यूनाइटेड नेशन यूनिट डीलिंग विद द रिपैट्रिएशन ऑफ प्रिजनर्स ऑफ वॉर. उनकी रिटायरमेंट के बाद आर्मी से ही वॉज अपॉइंटेड कमांडर ऑफ द यूनाइटेड नेशन पीस कीपिंग फोर्स इन साइप्रस from July 1964 to December 1965 and died in Cyprus while on active duty on 18 December 1965. 1954 में he was awarded the Padma Bhushan for civil service. और उनका जो ancestral house है उसे कहते हैं सनी साइड, has been renovated and converted into a museum. अब हम बात करते हैं प्रिवेंशन ऑफ इंसल्ट टू नेशनल ऑनर एक्ट. बेसिकली ये हमारे नेशनल फ्लैग के कॉन्टेक्स्ट में था कि जो सेक्शन 2 है वो कहता है हुएवर डिसरिस्पेक्ट्स द नेशनल फ्लैग और कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया शैल बी पनिश्ड विद इम्प्रिजनमेंट फॉर अ टर्म एक्सटेंडिंग टू 20 years और विद फाइन ऑफ बोथ. एज पर दिस एक्ट, डिसरिस्पेक्ट टू नेशनल फ्लैग इंक्लूड्स यूजिंग द इंडियन नेशनल फ्लैग एज अ ड्रेपरी इन एनी फॉर्म एक्सेप्ट इन स्टेट फ्यूनरल और आर्म फोर्स और अदर पैरामिलिट्री फोर्सेज फ्यूनरल. तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो ओनली 2 है. ये वाली स्टेटमेंट सही है बट फर्स्ट स्टेटमेंट सही नहीं है. दिस इज राइट. सो लेट्स अंडरस्टैंड, उत्तर प्रदेश पुलिस ने पीलभीत डिस्ट्रिक्ट के अंदर बुक किया एक मदर और ब्रदर को ऑफ अ फार्मर हु हैड डाइड ड्यूरिंग द फार्मर्स एजिटेशन. फार्मर्स एजिटेशन चल रहा दिल्ली में तो उनकी डेथ हो गई. एंड जो प्रिवेंशन ऑफ इंसल्ट टू नेशनल ऑनर एक्ट है 1971, आफ्टर हिज बॉडी वॉज एलिजिबली ड्रेप्ड इन द नेशनल फ्लैग, क्योंकि उन्होंने नेशनल फ्लैग के अंदर बॉडी को ड्रेप किया. तो लॉ ये बोलता है जो December 23, 1971 में आया वो पीनलाइज करता है डेसिक्रेशन ऑफ और इंसल्ट टू इंडियन नेशनल सिंबल्स लाइक नेशनल फ्लैग, कॉन्स्टिट्यूशन, नेशनल एंथम एंड इंडियन मैप एज वेल एज कंटेम्प्ट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन.
सेक्शन 2 कहता है कि हुएवर डिसरिस्पेक्ट्स नेशनल फ्लैग और कॉन्स्टिट्यूशन उसे पनिशमेंट दी जाएगी, साथ में इम्प्रिजनमेंट फॉर अ टर्म विच में एक्सटेंड टू 3 ईयर्स और फाइन और विद बोथ. इस एक्ट के द्वारा डिसरिस्पेक्ट टू इंडियन नेशनल फ्लैग इंक्लूड यूजिंग इंडियन नेशनल फ्लैग एज अ ड्रेपरी, इंडियन नेशनल फ्लैग को पहनना इन एनी फॉर्म व्हाट सो एवर एक्सेप्ट इन स्टेट फ्यूनरल और आर्म फोर्सेज और अदर पैरामिलिट्री फोर्सेज फ्यूनरल. सेक्शन 3.22 फ्लैग कोड ऑफ इंडिया का 2002 रीड करता है दैट फ्लैग शैल नॉट बी यूज एज अ ड्रेपरी इन एनी फॉर्म व्हाट सो एवर एक्सेप्ट इन स्टेट मिलिट्री और सेंट्रल पैरामिलिट्री फोर्सेज फ्यूनरल हेयर इन आफ्टर प्रोवाइडेड. फ्लैग कैन ओनली बी यूज ड्यूरिंग अ फ्यूनरल इफ इट इज अकॉर्डेड द स्टेटस ऑफ अ स्टेट फ्यूनरल. नाउ अपार्ट फ्रॉम पुलिस एंड आर्म फोर्सेज स्टेट फ्यूनरल आर हेल्ड व्हेन पीपल हु आर होल्डिंग और हैव हेल्ड द पोजिशन ऑफ प्रेजिडेंट, वाइस प्रेजिडेंट, प्राइम मिनिस्टर, कैबिनेट मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर, दे पास. Next question, with reference to the first India-EU-European Union high-level dialogue on trade and investment, consider the following statement. It was a major outcome of 15th India-EU Leaders Summit. In the meeting, India signed free trade agreement with the European Union. Iske andar pehli statement sahi hai, but second sahi nahi hai. So what is the second statement all about? The first high-level dialogue, which was co-chaired by the Minister of Commerce and Industry, Piyush Goyal, and European Union Executive Vice President and Trade Commissioner Mr. Valdis Dombrovskis was held on 5th Feb 2021. Ab commitment ye tha for the establishment of this dialogue was a major outcome of 15th India European Union Leaders Summit jo hua July 2020 mein aur iska objective tha for a ministerial level guidance towards the bilateral trade investment relation. Ministers ne bhi agree kiya that they will meet within the next 3 months and with an objective for reaching consensus on a host of bilateral trade and investment cooperation issues. So a bilateral regulatory dialogue and India-European Union multilateral dialogue will explore further possibility of cooperation. So isliye statement number 1 yahan bilkul sahi hai. Next question tha hamara, which of the following music festival will be named after Bharat Ratna Pandit Bheem Sen Joshi? इस क्वेश्चन का आंसर मैं आपको बता देती हूँ. दैट इज ओनली 2, आकाशवाणी म्यूजिक फेस्टिवल. द प्रेस्टिजियस आकाशवाणी म्यूजिक फेस्टिवल विल हेंसफोर्थ बी नेम्ड आफ्टर भारत रत्न पंडित भीमसेन जोशी. अब जो यूनियन मिनिस्टर है फॉर इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग श्री प्रकाश जावड़ेकर मेड दिस अनाउंसमेंट एट अ पंडित भीमसेन जोशी सेंट्री कमेमोरेटिव फंक्शन ऑर्गेनाइज इन पुणे. ऑल इंडिया रेडियो besides its regular music broadcast has endeared itself to its classical music listeners. उन्होंने organize किया आकाशवाणी संगीत सम्मेलन in which prominent artisans or artists from across the country perform. पंडित भीमसेन जोशी केरला में born हुए थे 4th Feb को at Gadag and then part of Dharwad district of Karnataka. Pune was his karam bhumi where he attained fame as a preeminent exponent of khayal form of singing. And as well as for his popular renditions of the devotional music bhajans and abhangs. So Pandit Bhimsen Joshi was conferred the Bharat Ratna Award in 2009. Isliye dono jo second statement hai, that is correct. And that's it, we are done over here. So guys, this is the solution video that I'm uploading right now. Maine aapko 10 questions diye the. I'll just tag the video here. Also I'll try to put the video link in the comment section. तो बेसिकली हम क्या करेंगे कि पहले हम आपको क्वेश्चंस देंगे और उसके बाद आई विल बी अपलोडिंग अ वीडियो ऑफ सॉल्यूशंस. नाउ देयर माइट बी प्रॉब्लम्स विद रिस्पेक्ट टू कोई क्वेश्चन समझ नहीं आया या हो सकता है आपको कुछ चीज़ पता नहीं लगी या आपको फिर से उसको रीकनेक्ट करना है तो कॉमेंट सेक्शन में आई हैव गिवन माई व्हाट्सएप नंबर ऑल्सो, यू कैन कनेक्ट टू मी देयर. सेकेंडली वील हैव अ लॉट ऑफ सीरीज लाइक दिस. हम रोज़ के रोज़ 10 क्वेश्चन करते जाएंगे. सो इमेजिन कि इन अ मंथ यू विल बी डूइंग अप्रॉक्सिमेटली 300 क्वेश्चंस एंड सिमिलरली फॉर द नेक्स्ट फ्यू मंथ्स इमेजिन द नंबर ऑफ क्वेश्चन दैट यू विल बी डूइंग. तो बस एक रेगुलरिटी की ज़रूरत है हमें और अगर हम ये रोज़ करेंगे तो प्रैक्टिस होती जाएगी. ये करंट इशूज़ है जिसके ऊपर आई हैव मेड द क्वेश्चंस. आई विल पुट अप क्वेश्चंस ऑन स्टैटिक पोर्शन ऑल्सो, इकोनॉमी, ज्योग्राफी, पॉलिटी, हिस्ट्री, वॉट एवर. जितना हो सके आई विल ट्राई माई लेवल बेस्ट टू गिव यू द बेस्ट क्वेश्चन आउट देयर. ट्राई सॉल्विंग देम, बी लॉयल टू योर सेल्फ एंड कीप टेस्टिंग. अब एक चीज़ और है कि जो ओएमआर शीट है पूरी की पूरी ओएमआर शीट मत वेस्ट करिए. आप क्या कर सकते हैं, यू कैन पुट अप अ रजिस्टर एंड यू कैन राइट योर आंसर्स देयर एंड यू कैन टैली योर आंसर्स एज सून एज द सॉल्यूशन वीडियो कम्स अप. सो दिस इज अ सॉल्यूशन वीडियो ऑफ द क्वेश्चन दैट आई पोस्टेड यस्टरडे. थैंक यू सो वेरी मच. प्लीज गाइस लाइक दिस चैनल, सब्सक्राइब इट, शेयर इट मैक्सिमम.
वी नीड योर हेल्प फॉर दीज इनिशिएटिव, वी नीड योर हेल्प टू ग्रो दिस इनिशिएटिव एंड रीच टू द मैक्सिमम पीपल अक्रॉस द कंट्री फॉर गिविंग अफोर्डेबल एंड एक्सेसिबल एजुकेशन टू एवरी वन. सो थैंक यू सो वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग मी. प्लीज़ वॉच द डी एन एनालिसिस, वॉच द एन सी आर टी एंशियंट हिस्ट्री. पलक हैज़ कम्प्लीटेड एंशियंट एंड मिडीवल हिस्ट्री एन सी आर टी. Anjali has completed the MCQ series of NCRT on the channel. I have completed a few series. We'll bring up more series for you. Please let us know comment section mein, live chat mein, whatever you want. Thank you so much.